बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लाती हूँ आपके लिए बहुत ही आसान होम रेमेडीज़ ताकि आप इससे फ़ायदा उठाएं और अपनी ज़िंदगी को बनाएं नहायत ही आसान। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए नज़ले का देसी इलाज। इसके लिए जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत है नोट कर लीजिए। 1 तोला यानी तकरीबन 12 ग्राम सौंफ और 7 अदद लौंग, ये दोनों चीज़ें आपको चाहिए होंगी। इसका करना क्या है, आपने 2 किलो पानी में डालकर चूल्हे पर इसको खूब जोश दिलवाना है और जब पानी 250 ग्राम रह जाए तो 1 तोला यानी तकरीबन 12 ग्राम मिश्री डालकर चाय की तरह नोश फरमाइए। इसका 2 से 3 बार के इस्तेमाल से ही नज़ला ज़ुकाम फ़ौरन दूर हो जाएगा। तो अगर आपको मेरी ये इफ़ेक्टिव रेमेडी पसंद आई है तो लाइक तो बनता है ना, तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़। बाय बाय।